वेलकम टू आवर न्यू ब्लॉग। तो आज हम लोग जा रहे हैं अपने ट्रैक्टर का चक्का को बाहर करने, जो कि यहाँ पर लगा हुआ है। तो चलते हैं इसको वहाँ पर लेकर चलते हैं और फिर देखते हैं। अपने ट्रैक्टर को यहाँ पर लगा दिए हैं लोग अंदर, जो कल गेहूं का हड़म्बा इसमें से निकला था और यहाँ पर हम लोगों ने अपने ट्रैक्टर लगा दिया और इसको चलते हैं। अब इसके चक्का को बाहर निकालते हैं। पहले आप लोग पीछे से डिफरेंस देख लीजिए, कुछ ऐसा है। इधर से भी ज़्यादा नहीं निकला है, एकदम बराबर है, इसके अंदर ही है। और इधर है तो इधर 4 उंगली का फ़र्क है और इधर भी उतना ही 4 उंगली का है। इधर थोड़ा कम है, बोनट थोड़ा टेढ़ा हो गया है और इधर भी बाहर नहीं निकला है। और ये रिम जो है इसके बाहर है, इसको लगा कर दिखाते हैं आपको कितना बाहर है, कितना अंदर जा रहा है इसका। तो चलते हैं, रिंच विंच जितना टूल्स है लेकर आते हैं। एक तो यहाँ पर टूल्स आ गया है और एक और टूल्स का डिब्बा लेकर आते हैं इसके नट का। तो चलिए लाते हैं, उसके बाद देखते हैं, खोलते हैं इसको। यहाँ पे हमारा जक आ गया, लीवर आ गया, गुटका आ गया। और उनके देखिए नेताजी को हाय हाय कर रहे हैं। इनका पहिया का पंचर हो गया है, अब इसमें जक लगा रहे हैं लोग। देखिए ये बहुत ऊपर हो जाएगा। पहले जक लगा लें। हमारा जो जक है वो लग चुका है। अब इसको पहिया को उठाते हैं। अभी चक्का को जो है जक पे उठा लिए हैं और पहिया नाच रहा है। देखिए न्यूटन कहते हैं। देखिए चक्का फ्री हो गया है और चलते हैं, इसको खोलते हैं, गियर में लगाते हैं। पहले हो गया और इस टाइम स्लैब आप देखते रहिए। जितना ये नट बोल्ट है उसको पूरा लूज कर लिए हैं। आपने देखा ही होगा टाइम स्लैब में। तो चलते हैं, इस पूरा नट को निकाल लेते हैं, उसके बाद पहिया को निकालेंगे बाहर, चक्का को। अभी चक्का को बाहर निकाल लिए हैं। चलते हैं, इसको बाहर से कस लेते हैं। इसको जो है ये अंदर कुछ ऐसा हरा मिर्च आ गया पूरा। हो सके तो इसको पेंट भी करेंगे। पूरा निकल गया, इसको निकाल दिए हम लोग। फिर अब उस वाले पहिया को ऐसे ही करेंगे। तो चलते हैं, इसको कस लेते हैं। फिर अंदर इसका बोल्ट पूरा ग्रीस लगा के कसना पड़ेगा ना, पूरा बोल्ट में ग्रीस लगाना पड़ेगा। कुछ ऐसा है, इसको बाहर कसते हैं। फिर चलिए देखते रहिए आप टाइम स्लैब। ये जो था ये डिस्क पहले इस पर कसा हुआ था, अब इसको उधर कर दिए लोग। अभी ट्रायल ले लेते हैं, देखते हैं कितना बाहर निकला है। तो देखिए पहले ये जो था ये 4 अंगुर, ये 2 गुना हो गया। और इधर देखिए ये इधर ये इतना बाहर आ गया है। और इधर देख लीजिए, इधर का कंपेयर चेक कीजिए, इधर तो बराबर है और इधर तो 3 ही उंगली घुस रहा है। और इस वाले का कुछ ऐसा हालत हो गया है।
ऐसा दिख रहा है, अच्छा भी दिख रहा है पहले से। पहले बहुत अंदर था, अब बाहर हो गया थोड़ा सा, अब दिख रहा है थोड़ा सा बड़ा। तो चलते हैं इस वाले टायर को भी करेंगे अभी। तो चलते हैं, चक्का को ऐसे ही कस देते हैं हम, और इस वाले भी चक्का को वैसे ही करते हैं। नहीं तो अंदर जो ये मुरझा गया उसको पेंट करना है तो करेंगे। और ये भी जो है इसको पेंट करेंगे, पूरा रस्ट खा गया है और पेंट करते हैं, फिर देखते हैं क्या करना है। देखिए अभी हम लोग ने इसमें मेटल प्राइमर मार दिया इसमें पूरा, जो जहाँ जहाँ जंग लगा था हुआ था, और इसको भी हम लोग ने कस दिया बाहर। इस प्लेट को बाद में निकाले हैं लोग उसको पेंट करने के लिए। और पहले ये प्लेट यहाँ पर था, अब उधर चला गया है। तो चलते हैं इसको कसते हैं फिर। अभी इसके व्हील को हम लोग यहाँ पर लेते हैं लो, और इसका नट कस रहे हैं लो। आप लोग टाइम स्लैब देखते रहिए लो। इस चक्के को कस कर हम लोग ने इसका काम ख़त्म कर दिया। पहले ये वाला जो था यहाँ पर था, अब यहाँ पर कर दिए लोग। पूरा स्क्रू कसा गया है इसका नट बोल्ट। और आप डिफरेंस चेक कीजिए फिर, देखिए कितना बाहर है, इतना बाहर है। और अंदर देख लीजिए इतना, पहले था इतना कुछ भी नहीं दिख रहा था। अब डिफरेंस देखिए, अब पूरा दिख रहा है। और इधर का डिफरेंस ये वाला देखिए, ये तो चक्का पूरा अंदर है, और इधर का चेक कीजिए, इसका इतना बाहर आ गया है। और पीछे से चेक करा देते हैं आपको, कुछ ऐसा नज़ारा है। इधर का तो पूरा अंदर है, और इधर का देखिए, इधर का इतना बड़ा बाहर। और इसमें हम लोग ने अभी चक्का जब कस रहे थे तभी इसमें जैक इधर लगा दिए थे हम लोग। अब इस चक्के का बारी है खोलने का, तो चलते हैं इसको खोलते हैं। आप लोग टाइम स्लैब देखते रहिए। इसको टायर को निकाल लिए हैं बीच में से। अब चलते हैं इसको भी, ये वाला प्लेट जो यहाँ पर कसा हुआ था यहाँ पर, इसको प्लेट वाले को अब यहाँ पर कसेंगे। यहाँ पर था, यहाँ पर कसेंगे। और ये बोनट उतना नहीं मुरझाया है तो इसको उतना पेंट नहीं करेंगे। इसको अभी हम लोग ये वाला सिर्फ पट्टी कर दे रहे हैं। उसके बाद ये वाला काफ़ी ज़्यादा मुरझाया हुआ था, और ये तो चक्का बाहर निकल गया है। अब चलते हैं इसको पूरा, पहले इसको फ्रेश करके इसको सरेस मार कर इसको, और इस पर पेंट मारते हैं, उसके बाद मिलते हैं। इसमें हम लोग ने पेंट मार दिया है। अब चलते हैं इसको, ये चक्का को इसको हम लोग बाहर करके लगाते हैं। आपने पहले डिफरेंस देखा था, हम लोग काट कर लगा देंगे दोनों का। इसको नहीं खोलेंगे क्योंकि इधर अंदर कोई भी मूर्छा नहीं लगा हुआ है। तो चलते हैं इसको लगाते हैं चक्का को। आप लोग टाइम स्लैब देखते रहिए।
वाला भी इसका व्हील बाहर निकाल दिए हैं। अभी इसका चक्का पूरा बाहर निकल चुका है, इधर वाला और उधर वाला भी। इतना बाहर हो गया है, इतना 4 अंगूर। पहले इसमें 4 ही उंगली घुस रहा था, अब थोड़ा इतना डिफरेंस हो गया, इतना। और इधर भी इतना निकल चुका है। तो इस ब्लॉग को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं अगले ब्लॉग्स में।